हेलो फ्रेंड्स, लेट डिस्कस यूपीएससी 2023 प्रीलिम्स क्वेश्चन। दो स्टेटमेंट है, आपने बताना कौन सा सही कौन सा गलत है और क्या सेकंड स्टेटमेंट पहले को एक्सप्लेन करता है कि नहीं। द फर्स्ट स्टेटमेंट सेज द सॉइल इन ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट इज रिच इन न्यूट्रिएंट्स। एक्चुअली पहले स्टेटमेंट से ही आंसर मिल जाता है कि डी होगा, क्योंकि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट नाम से ही पता चलता है कि यहाँ डेली रेन होती है और इसके कारण न्यूट्रिएंट्स तो सारे बह जाएंगे। ये तो हमारा गलत ही हो जाएगा। चलिए दूसरा स्टेटमेंट पढ़ते हैं। द हाई टेम्परेचर एंड मॉइस्चर ऑफ रेन फॉरेस्ट कॉज ट्रॉपिकल जेट ऑर्गेनिक मैटर इन द सॉइल टू डिकम्पोज क्विकली। ये स्टेटमेंट एकदम सही है, क्योंकि काफी सारे डिकम्पोजर प्रेजेंट होते हैं, जैसे बैक्टीरिया, फंगी, टर्माइट्स एक्सेट्रा, और गर्मी के कारण ये अपनी एक्टिविटी और भी तेज कर लेते हैं। सो करेक्ट आंसर होगा हमारा डी। प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल गुरुकुल IAS। थैंक यू। जय हिंद।